सत श्री अकाल जी दा खालस टीवी देख रहे सारे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। पंजाब दीआं खास खबरां दे खास बुलेटिन दे विच मैं हरशरण कौर। अज 9 अक्तूबर है अते दिन शुक्रवार है। अज दे दिन दी सब तो वड्डी खबर किसानी संघर्ष दे नाल ही जुड़ी है। पंजाब दे किसानां ने अज पंजाब दे विच दुपहरे 12 बजे तो लैके 3 बजे तक 3 घंटे के लिए चक्का जाम करन दा ऐलान किया। सो अज पंजाब दे विच वख-वख थावां ते चक्का जाम होएगा। सो इन्हां 3 घंटिया दे विच पंजाब दे जिहड़े आम लोग हैगे ने, जिहड़े घरां दे विच बैठे ने, जिहड़े एक थां तों दूसरी थां ते जाणगे किसानी संघर्ष दे नाल ने पर मोर्चियां दे उत्ते नहीं बैठे, वो इन्हां 3 घंटिया दे विच बाहर ना निकलण तां चंगा होएगा, क्योंकि दिक्कतां आउणगीआं। चक्का जाम है ते पुलिस प्रशासन है जिहड़ा, वो भी कोई किसानां दे नाल धक्का करन दी कोशिश शायद नहीं करेगा, जिस तरीके दे नाल पंजाब सरकार दा लहजा है। पर पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दे तेवर थोड़े तलख हो गए ने, जदों तों किसान जथेबंदियां ने 15 अक्तूबर दा अल्टीमेटम दित्ता है। ते हुण मुख्यमंत्री दे सलाहकार ने किसानां नूं अपील भी कीती है, लिखती अपील की है कि पंजाब दे विच माल गड्डियां नूं आउण ते जाण दी इजाजत दित्ती जावे, नहीं तां पंजाब दे विच जरूरी चीज़ां जिहड़ियां बाहरों आउंदियां ने बाहरले सूबियां तों उहदी कमी है जिहड़ी आउंदे 15-20 दिनां दे विच वड्डे पद्धर ते दिखणी शुरू हो जाएगी। पंजाब दे विच स्कूल खोलण नूं लैके सस्पेंस बरकरार है। केंद्र सरकार ने 15 अक्तूबर तों स्कूल खोलण दी इजाजत दित्ती हुई है। सिरसा दे विच वी किसानां दा हल्ला बोल, सिरसा दे विच किसानां ने धरना लाया होया। दरियापुर ਨੇੜੇ ਕੌਮੀ ਸ਼ਾਹਰਾਹ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਜਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ 8 ਤਰੀਕ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ। ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਸੁਣਵਾਈ ਹੁਣ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਫਰੀਦਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਭਾਰਤੀ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਟੂਰਿਸਟ ਵੀਜ਼ਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਜਮ੍ਹਾਂ ਸੀਗੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਲ, ਉਹ ਹੁਣ DC ਦਫ਼ਤਰੋਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸ਼੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ 35 ਪਿੰਡਾਂ ਦੀਆਂ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਮਤੇ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਠੰਡ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿਖਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਮੌਸਮ ਬਦਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਵਿਡ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ? 8 ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ 3,712 ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੁੱਲ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮਰੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 1,21,000 ਤੋਂ ਟੱਪ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 1,06,000 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਐਕਟਿਵ ਕੇਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਰੀਬ 11,000 ਨੇ। ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੰਡ ਦਾ ਮੌਸਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜਲਦੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵੇਰ ਅਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹਲਕੀ ਹਲਕੀ ਠੰਡ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਲਾਬੀ ਠੰਡ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮੌਸਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੀ ਲਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੌਨਸੂਨ ਵੀ ਜਲਦੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਕੁਛ ਭੂਗੋਲਿਕ ਕਾਰਨ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿ ਮੌਨਸੂਨ ਜਲਦੀ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਮੀਂਹ ਵੀ ਛੇਤੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੌਸਮ ਵਿਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ 15 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ ਦੇ ਤਾਪਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਸੂਰਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਢਲਦਾ ਸੀਗਾ ਰਾਤ ਨੂੰ 7 ਵਜੇ, ਸ਼ਾਮ ਦੇ 7 ਵਜੇ ਤੱਕ ਚਾਨਣ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ 6 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਹਨੇਰਾ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। PAU ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵਿਗਿਆਨੀ ਡਾਕਟਰ KK ਗਿੱਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਕਤੂਬਰ ਦੇ ਦੂਜੇ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਲਾਬੀ ਠੰਡ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਤੋਂ ਹਵਾਵਾਂ ਦੀ ਦਿਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀ ਬਦਲ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਸਰਦੀਆਂ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 15 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣਗੇ। ਜੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਇਸ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ੍ਹ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਵਿਜੇ ਇੰਦਰ ਸਿੰਗਲਾ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਣ ਸੰਬੰਧੀ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਭਾਗ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖ ਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜੇ 15 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਿਸ਼ਾ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਪਵੇਗੀ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਇਸ 'ਤੇ ਆਖਰੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਗੇ, ਇਹ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਹੈ, ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਰੁਲ ਰਹੀ ਫਸਲ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਖਰੀਦ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਮਗਰੋਂ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਦਾਇਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖਰੀਦਣ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ 24 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ ਝੋਨੇ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹੀ ਲੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਕਿ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜੀ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਝੋਨੇ ਨੂੰ ਖਰੀਦ ਲਓ, ਪਰ
ਇਹ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਅੰਦਰ ਅਦਾਇਗੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਹੁਕਮ ਰਿਜ਼ਰਵ ਬੈਂਕ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਖਰੀਦ ਸੀਜ਼ਨ 2020-21 ਦੇ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਲਈ ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਲਈ 30,220 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਨਗਦ ਕਰਜ਼ਾ ਸੀਮਾ ਯਾਨੀ ਕਿ CCL ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। सरकार ने इस वारी मंडियां दी गिनती भी वधा के 4,000 कर दिती है। 26 सितंबर तो खरीद शुरू होने तो बाद सूबे दियां मंडियां दे विच 15,50,000 टन की खरीद हो चुकी है ते 30 नवंबर तक ये खरीद जारी रहेगी सूबे दे विच। ते हुण तुहानूं दिखा दिंदे आ मानसा जिले दियां कुछ तस्वीरां। मानसा दे विच नरमे वाले किसान ने पूरे मालवा पट्टी दे विच नरमे की फसल जिहड़ी बीजी जांदी है नरमा खिड़ चुके आ। खिड़न तो बाद चुगण तो बाद मंडियां दे विच पहुँच चुके आ पर किसान कहते हैं कि सरकारी खरीद शुरू नहीं हो रही। MSP ते खरीद शुरू हो नहीं रही। CCI कॉटन कारपोरेशन ऑफ इंडिया साड़ी फसल नू चुकन नहीं आ रही। परेशान होकर किसानों ने मार्केट कमेटी के दफ्तर मूहरे धरना ला दिता ते नरमे नू अग भी ला दिती। मानसा दियां ये तस्वीरां अते रो दियां जिहड़ियां बाइटां ने उह तुहानू सुणाउने आ कि किसान उत्थे किवें दुखी ने ते की कह रहे ने सरकार नू। ओह गज्जणगे शेर जदों भज्जणगे कहर सते रचणगे कीर्ति किसान ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੀ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਰਮਾ ਉਹ 4,450 ਨੂੰ ਖੁਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਲੁੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਅਸਲੀ ਰੇਟ ਹੈ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਬਰਗੇ ਲਿਖਿਆ ਪਿਆ ਵੀ 8 ਮੋਚਰ ਦਾ 5725 ਰੁਪਏ ਅਤੇ 12-1300 ਰੁਪਇਆ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਵਰਗ ਹੈ ਵਪਾਰੀ ਉਹ ਲੁੱਟੀ ਜਾਂਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤਿੱਖਾ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਪਊਗਾ। ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਛੇਤੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਹੈ, ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਲੁੱਟ ਰਹੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਨਰਮਾ ਚੱਕ ਕੇ ਲਿਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਬੋਲੀ 'ਤੇ ਨਰਮਾ ਵੇਚਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖੀ ਇੱਥੇ ਨਰਮਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਹਾਲਤ ਹੈਗੀ। ਨਰਮਾ ਥੜਿਆਂ 'ਤੇ ਖੰਡਾਇਆ ਪੈ ਗਿਆ, ਪਰ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਬੋਲੀ ਲੱਗਦੀ ਦੇਖੀ ਤਾਂ 4,000 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, 4,500 ਅਤੇ 4,600 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਖੜਦੀ ਹੈ। ਨਰਮੇ ਦਾ ਰੇਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 5,350 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ, ਪਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਪੱਲੇ 1,000 ਤੋਂ 1,500 ਰੁਪਇਆ ਘੱਟ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਾਰੀ ਰਹੂ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਕਿਤੇ ਵੀ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਮਾਰਕੀਟ ਕਮੇਟੀ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਅੱਗੇ ਨਰਮਾ ਸਾੜਿਆ ਰੋਸ ਵਜੋਂ। ਅਗਰ ਜੇ ਹੁਣ ਬਿਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਇੱਧਰ ਜਾਂ ਵਪਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਰੋਕਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਹੋਣਗੇ। ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਮਾਇਤ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਇੰਨੀ ਲੁੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਝੋਨੇ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਹੋਰ ਫਸਲਾਂ ਬੀਜੋ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੇ ਨਰਮਾ ਬੀਜਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਊਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੈਗੀ ਚੁਗਣ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਹੋਰ, ਅਤੇ ਉੱਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਵਿਕ ਰਿਹਾ ਜੀ 4,500 4,000 4,500 4,000। ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹਾਲੇ? ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਜੀ 100 ਟਰਾਲੀ 'ਚੋਂ 5 ਟਰਾਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੀ, 100 'ਚੋਂ 5 ਟਰਾਲੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿਕੀਆਂ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਉਹ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਪੱਲੇ ਪੈਂਦਾ, ਨਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੇ। ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਪਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਨੂੰ ਆੜ੍ਹਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਖਰੀਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੱਥ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਤਲਾ ਦਿਆਂ, ਸਭ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਨਸਾ ਦੇ ਧਰਨੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਰੇਲਵੇ ਟਰੈਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਲਈ ਧਰਨਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ 8 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ 8ਵੇਂ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਬੱਚੇ ਨੇ, ਔਰਤਾਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੰਗਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਬਣਾ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਲਈ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਇਸ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਕਿਸੇ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ
उस तो बाद जी कल की मीटिंग हुई है उस तो सख्त फैसले लिए गए हैं कि ये लोग घोल होर तिखा किया जाएगा लगातार जारी रहेगा। ये साढ़े पेट्रोल पंप टोल प्लाजा होर माल उन्हों का भी साढ़ा घिराओ किया उसते भी घिराओ किया जाएगा। पहला एक गिदड़ चिखती सरकार ने सेंटर दी ने सानू भेजी सी कि आके साढ़े नाल गलबात कर लैन पर चिट्ठी की कोई अहमियत नहीं सी इस कर लगे उसका कल मीटिंग करके चिट्ठी का बाइकाट करता उत्थे कोई जाके गल नहीं करनी असी साडा ये प्रोग्राम अणमिथे समय लई चलता रहूगा। बाकी 15 तरीक की अगे मीटिंग रखी है उसके हिसाब नाल जिहड़ा कोई प्रोग्राम च वाधा घाटा करना होया वो किया जाऊगा। हुण तुहानू हरियाणा भी लै चलदे आ। हरियाणा के सिरसा के लगातार किसानों का धरना जारी है। उत्थे स्वराज इंडिया पार्टी के कन्वीनर योगिंदर यादव भी धरने पर बैठे हुए ने ते योगिंदर यादव ने हरियाणा सरकार के वल्लों फसलां MSP ते खरीदण दे दावियां ते कई सवाल खड़े किए ने। शहीद भगत सिंह स्टेडियम दे गेट ते धरना लग्या होया है। कहा गया योगिंदर यादव दे वल्लों कि जिहड़ा हरियाणा दी सरकार इह दावा कर रही है कि हरियाणा दे किसानां दीआं जिणसां MSP ते खरीदियां जाणगीआं उहदे विच कई पेच ने। MSP ते खरीदण दी पहली शर्त इह रखी गई है कि किसान अपनी फसल दा ब्यौरा मेरी फसल मेरा ब्यौरा ते रजिस्टर्ड करवाए। इस दे नाल ही इह शर्त रखी गई है कि किसान तों 8 क्विंटल जां 10 क्विंटल ही इसे रेट ते फसल खरीदी जाएगी जदों कि किसान दी पैदावार है जिहड़ी उह सरकार दीआं लाईआं शर्तां तों वध हुंदी है। हुण सरकार वल्लों दावा कीता जा रहा है कि किसान दा झोना हुण 25 क्विंटल तों वधा के 30 क्विंटल कर दिता गया। सवाल खड़ा कीता उन्होंने कि जिहड़ी पैदावार 30 क्विंटल तों वध होवेगी उह किसान कित्थे वेचूगा। इस तरह हौली हौली किसान नूं MSP तों भी दूर कीता जा रहा है। MSP ते जिणस वेचण दे लई होर भी कई शर्तां लाईआं जा रहीआं ने जिहड़ीआं कि किसानां नूं परेशान करन वालीआं ने। सो इह सारी जिहड़ी गल्लबात तुसीं भी चंगे तरीके दे नाल समझदे हो कि किसानां दे नाल की होण जा रहा है। सो पंजाब दे विच धरनिआं दी गल कर लईए तां किसानां दा जिहड़ा संघर्ष लगातार जारी है। किसानां ने 7 अक्तूबर नूं चंडीगढ़ दे विच ऐलान कर दिता सी कि साडा जिहड़ा संघर्ष अणमिथे समें लई जारी रहेगा। सो पंजाब दे विच किसानां दा राज कह सकदे आ, किसानां दी सरकार कह सकदे आ, क्योंकि टोल प्लाजिआं दे उत्ते धरने लाए होए ने ते टोल फ्री सफ़र करवा दिता है लोगों का। किसानां ने किसी की हिम्मत नहीं हैगी कि किसानां नूं उत्थों उठा सकण। गड्डियां दी पर्ची है जिहड़ी उह भी बंद करवा दित्ती है। ऑपरेटरां दीआं मुश्किलां जरूर वधा दित्तियां ने जिहड़े टोल प्लाजा चलाउंदे ने। उहनां दीआं चिंतावां वधिया होईआं ने पर लोग ने जिहड़े उह बड़े ही खुश ने इस माहौल दे विच कि उहनां दी जिहड़ी जेब है उह नहीं ढिल्ली कीती जा रही वाधू खर्चिआं दे नाल। इहनां टोल प्लाजिआं ते उहनां दी लुट है जिहड़ी नहीं हो रही पर जिहड़े मालक ने उह कह रहे ने कि सानूं लखां रुपईआं दा नुकसान हो रिहा है। मालक ने जिहड़े उह प्राइवेट कंपनियां ने जिन्हां ने हुण मंडियां दे विच आ के भी लुट मचाउणी है। एक खबर इह भी दस दईए कि पंजाब दे विच 9 अक्तूबर नूं किसानां दे वल्लों चक्का जाम कीता जाएगा दुपहरे 12 बजे तो लैके दुपहरे 3 बजे तक। ये चक्का जाम है जिहड़ा खास तौर पर हरियाणा के किसानों के समर्थन दे विच कीता गया क्योंकि पिछले दिन ही हरियाणा दे विच किसानों के उत्ते अथरू गैस के गोले जिहड़े उह छड्डे गए सी हरियाणा की पुलिस के वल्लों ते पानी दीआं बुछाड़ां ने जिहड़ियां उह भी कीतियां गईआं सी क्योंकि किसान उत्थे दुष्यंत चौटाला हरियाणा के उप मुख्यमंत्री उहदे घर दा घिराओ करन जा रहे सी ते उस रोस दे विच पंजाब दे किसान ने जिहड़े उह 9 अक्तूबर नूं चक्का जाम करनगे। हुण गल करदे आं कि पंजाब दी सरकार है जिहड़ी उह किसानां दे नाल हुण किस संबंध दे विच हैगी है। 7 अक्तूबर नूं जदों किसान जथेबंदियां ने अल्टीमेटम दे दिता कैप्टन दी सरकार नूं कि 15 अक्तूबर तक इजलास बुला के इन्हां खेती कानूनां नूं रद्द करन दा मता पास करो नहीं तो असी कांग्रेस लीडरां दे घर भी घेरांगे ते जिथे भी वह होणगे उन्हां नूं असी घेरांगे। सो हुण कैप्टन साहब खफा हो गए ने किसानां तों, किसान जथेबंदियां तों। उन्होंने कहा कि मैं उही कदम चुकांगा जिहड़ा किसानां दे हित विच चुक्या जाणा जरूरी होएगा। मैं पहला ही स्पष्ट कर चुक्या कि बिलां संबंधी लोड़ीदियां सोधां लियाउण दे लई विधानसभा दा असी विशेष सदन बुला रहे हां पर सानूं काले कदम चुकण दे लई मजबूर ना करो। अल्टीमेटम देना कोई राह नहीं हैगा। उन्होंने कहा कि साडा उद्देश हर कीमत ते
पंजाब दे किसानां ते खेती सैक्टर नूं बचाउणा है, ना कि किसान जथेबंदियां नूं खुश करना। हुण इशारा मिलदा कैप्टन साहब दे इस बयान तों कि कैप्टन दी सरकार है जिहड़ी, ओह वी किते ना किते किसानी संघर्ष तों थोड़ा घबराउण लगी है। कैप्टन ने कहा कि यूनियनां दे वल्लों उहनां दी रिहायश जां फिर साडे कैबिनेट मंत्रियां दी रिहायश दे घराओ दी जिहड़ी धमकी दित्ती है, उस तों डर के असीं कोई वी फैसला लैण लई मजबूर नहीं होवांगे। इह जिहड़ा अजिहा बयान कैप्टन साहब दा पहली वारी आया, वह कहिंदे ने कि यूनियनां दे दबाव हेठ जां फिर धमकियां दे नाल असीं किसानां दे हितां दे नाल समझौता नहीं करांगे। सो किसान अते किसान जथेबंदियां उहनां नूं कैप्टन साहब शायद वक्खो वक्खरा समझ रहे ने, ते किसान वी उही मंग कर रहे ने कि विधान सभा दा विशेष सदन बुला के तुसीं मता जिहड़ा उह पास कर दिओ कानूनां नूं रद्द करन दा। इह खुद वी कैप्टन साहब कह चुके ने। सो अजिहा जवाब क्यों दित्ता गया, इस दी गल जिहड़ी उह समझों बाहर है। अगली खबर श्री मुक्तसर साहिब विधान सभा हलका तो है, जिथे 35 पिंडां दीआं पंचायतां ने खेतीबाड़ी कानूनां दे विरुद्ध ग्राम सभावां विच मते पास करके किसान यूनियनां नूं सौंप दित्ते ने। करीब 35 पिंडां दे सरपंच ग्राम सभावां दे वल्लों पाए गए मतियां समेत स्थानक भाई महा सिंह दीवान हाल दे विच कट्ठे होए। इत्थों फिर वह नारेबाजी करते हुए केंद्र सरकार विरुद्ध रोस प्रगट करते हुए रेल ट्रैक ते बैठे किसानां दे कोल पहुंचे ते मतियां दीआं कापियां किसान जथेबंदियां दे लीडरां नूं सौंप दित्तियां। इह मते किसान यूनियनां दे राहीं प्रशासन अधिकारियों नूं दित्ते जाणगे तां जो ग्राम सभावां वल्लों पाए गए मते राष्ट्रपति नूं भेजे जाण। सो किसानां दे वल्लों रेलवे ट्रैक लगातार घेरे जा रहे ने ते रेलां जिहड़ियां रद्द होण दे नाल हुण पंजाब दे विच जिहड़ा थुड़ आउण लगी है पदार्थां दी। इक वार फिर किसान अंदोलन दे कारण रेलां ठप होईआं ने, पहलां जिहड़ियां करोना वायरस दी महामारी दे कारण ठप सी, हुण यात्री रेल गड्डियां अते माल रेल गड्डियां दोवें ही ठप ने। इहदे नाल गंढा सीमेंट यूरिया बारदा ना पेट्रोल ते डीजल जिहड़े बाहरले सूबियां तों आउंदे ने उहनां दी घाट महसूस होण लगी है। इह जानकारी मिल रही है कि 15 कु दिनां दा ही स्टॉक है जिहड़ा उह रहि गिआ पंजाब दे विच। अगली खबर तुहानूं साहिबज़ादा अजीत सिंह नगर मोहाली तों सुणाउंदे हां, जिथे आम आदमी पार्टी दे वल्लों वजीफा घोटाले अते खेती कानूनां बारे चर्चा करन दे लई विधान सभा दा विशेष सैशन ना सदन दे खिलाफ मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दे फार्म हाउस दा घिराओ करन दा यतन कीता गया। धरना प्रदर्शन दी अगवाई विधान सभा दे विच विरोधी धिर दे लीडर ते आप विधायक हरपाल सिंह चीमा ने कीती। आप विधायक अते मोहाली जिले दे आगू ते वलंटियर सवेरे 11 वजे ही ब्लाक माजरी अधीन आउंदे माजरी टी पॉइंट दे नेड़े पहुंचणे शुरू हो गए सी। 12 वजे आप वलंटियरां दी भीड़ वध गई सी। चीमा दी अगवाई हेठ आप विधायकां स्थानक आगूआं ते वलंटियरां ने सिसवां दीआं पहाड़ियां च बणे मुख्यमंत्री दे फार्म हाउस वल कूच कीता तां पुलिस ने बैरीगेट ला के प्रदर्शनकारियां दा राह डक लिया ते प्रदर्शनकारी उसे थां दे उत्ते धरने ला के बैठ गए। इस दौरान हरपाल सिंह चीमा अते जिहड़ी आप लीडर बलजिंदर कौर ते होर वलंटियर जिहड़े इन्हां नूं हिरासत विच लै लिया गया सी। सारिआं नूं खरड़ दे SDM दी अदालत विच पेश कीता गया ते बाद चो रिहा वी कर दिता गया सी। इस मौके आम आदमी पार्टी दे लीडर हरपाल सिंह चीमा ने कहा कि असीं शांतमई प्रोटेस्ट कर रहे सी पर सरकार ने साडे ते धक्केशाही कीती है, सानूं पता ही नहीं कि गिरफ्तार करके सानूं कित्थे लिजाया जा रिहा सी। उन्हां दी मंग है कि साधु सिंह धर्मसोत नूं तुरंत बर्खास्त करके जेल विच भेजा जावे, मामले की जाँच CBI करे, निगरानी हाईकोर्ट का सिटिंग जज करे। किसानां दे खिलाफ जिहड़े 3 बिल आए ने उस नूं लैके तुरंत विधान सभा का सैशन बुलाया जाए, ऑल पार्टी मीटिंग सदी जाए जिहदे विच किसान जथेबंदियां भी होण, शैलर मालक भी होण ते खेत मजदूर भी होण। सारियां प्रोसीडिंग्स लाइव होणियां चाहीदियां ने, पंजाब दे लोकां नूं इस बारे पता लगना चाहीदा है। ये सारियां मंगां इन्हां दीआं सन। दरअसल पिछले दिन ही साधु सिंह धर्मसोत नूं इस जाँच दे विच्चों बरी कर दिता गया, क्लीन चिट दित्ती गई है, पर विरोधी पार्टियां नूं खास करके आम आदमी पार्टी नूं ये मंजूर नहीं है। अगली खबर है कि करतारपुर साहिब दा लांघा खोलण दी मंग नूं लै के अकाली विधायक बिक्रम सिंह मजीठिया दी अगवाई दे विच डेरा बाबा नानक दे विच करतारपुर कोरीडोर दे मुख गेट दे मूहरे धरना लाया गया है। भारत वाले पासिओं करतारपुर साहिब दा लांघा खोलण दी मंग कीती जा रही है, क्योंकि पिछले दिन ही पाकिस्तान सरकार ने इस नूं खोलण दा ऐलान कर दिता है। मुड़ तों खोलण दी मंग कीती जा रही है करोना वायरस दे कारण इस नूं आरजी तौर दे उत्ते बंद कीता गया सी। धरने दौरान रागी सिंघां दे वल्लों कीर्तन भी कीता गया, धरने विच सुरक्षा दे मद्देनज़र पुलिस नूं भी तैनात कीता गया। बिक्रम सिंह मजीठिया ने कहा कि पाकिस्तान सरकार ने अपने वाले पासे लांघा खोल दिता है तां भारत सरकार नूं
की तकलीफ है। भारत में जो बाकी गुरुधाम खोल दिए गए हैं तो इस गुरुधाम के राह भी खोल दिए जाने चाहिए ने। अगली खबर है गुरु की नगरी अमृतसर तो जिथे पावन सरूपां के मामले में श्रोमणी कमेटी के अहुदेदार अंतरिम कमेटी के मैंबरों के वलों पश्चाताप वजो श्री अकाल तख्त साहिब तो जी धार्मिक तनखा लगी है उस निभाउण की सेवा दूसरे दिन भी की गई। श्रोमणी कमेटी के प्रधान भाई गोबिंद सिंह लौंगोवाल होर अहुदेदार ने सारागढ़ी सरां तो लैके घंटा घर तक झाड़ू मारिया गया। अगली खबर फरीदकोट तो है जिथे फरीदकोट के वधीक डिप्टी कमिश्नर गुरजीत सिंह PCS ने फरीदकोट जिले के सारे उन्हां लोकां नूं अपील की है जिहड़े कि विदेशों तो परते सी करोना वायरस की महामारी के दौरान। उन्होंने कहा कि जो तुसी विदेशों तो उस समय दौरान भारत आए थे तो एयरपोर्ट से जिहड़े तुहाडे पासपोर्ट रख ले गए थे अधिकारियों के वलों वह तुसी हुण लै सकदे हो। DC दफ्तर फरीदकोट की फुटकल शाखा MA ब्रांच तो किसी भी काम वाले दिन वर्किंग डे सवेरे 9 बजे तो शाम 5 बजे तक हासिल कर सकते हो। अगली खबर है पंजाब पुलिस विभाग का साइबर विंग हुण लोगों को साइबर क्राइम तो बचाएगा, इसलिए पुलिस सोशल मीडिया राही लोगों को जागरूक करेगी। विभाग वालों लोगों को उन्होंने बैंक खातों से होर चीज़ों के बारे सुझाव दिए जाएंगे। सोशल मीडिया का माध्यम विभाग ने चुनिया क्योंकि अजकल हर खेत्र के नौजवान सोशल मीडिया से एक्टिव ने, इस करके पुलिस को लगता है कि यह प्लेटफॉर्म ज़्यादा वधिया साबित हो सकता है। उन्होंने मकसद है, पंजाब पुलिस का मकसद है कि साइबर धोखाधड़ी तो लोगों को बचाने लिए स्लोगन ते होर जानकारी बारे समगरी तैयार की जा रही है तां जो लोगों को समय समय से जागरूक किया जाए। हुण तक सूबे दे विच 7000 साइबर क्राइम दीआं शिकायतां मिलियां ने। DGP दिनकर गुप्ता ने कहा कि असीं लोगों को जागरूक करांगे ते तुसीं साइबर ठगां दे शिकार तो बच सकते हो। साइबर क्राइम नाल जुड़े मामलों की जांच विच इह गल भी सामने आई है कि लोगों के बैंक खातों को साफ करन ते डेटा चोरी करन लई ठग ने जिहड़े उह लोगों को नगद इनाम देण दा लालच दिंदे ने, अपने फोन ते एक ऐप डाउनलोड करन नूं कहिंदे ने ते उस तो बाद उह लोगों के फोन के उत्ते आसानी दे नाल एक्सेस करके उन्हां दा OTP देख के उन्हां दे बैंक खाते खाली कर देंदे ने। ते पुलिस ने सारयां नूं अपील की है कि किसी नूं भी अपने बैंक खाते बारे जानकारी ना दिओ। OTP किसी भी चीज़ का आवे तुहाडे फोन के उत्ते तुसीं किसी नाल कदे शेयर नहीं करना। अगली खबर जिला बठिंडा के भगता भाईका तो है जिथे पिंड हमीरगढ़ के विच पत्नी की मौत तो दुखी पति ने अपने 3 मासूम बच्चों फाहा लाने तो बाद आप भी खुदकुशी कर ली। ये जिहड़ियां तस्वीरां सामने आईया ने बहुत ही मन को दुखी करने वाली तस्वीरां ने। इस घटना का सवेरे पता लग्या, रात को इन्होंने खुदकुशी कर ली सी। निक्के निक्के बच्चे 3 बच्चे, एक 6 साल का, एक 3 साल की धी ते एक साल की बच्ची, इन्हां दी खुद ही सांभ संभाल ये व्यक्ति कर रहा सी। बेअंत सिंह नाम सी पत्नी लापरी दी, पिछले 2 महीने पहला मौत हो गई सी। मौत तो बाद काफ़ी परेशान रहिंदा सी। खुदकुशी नोट भी लिखिया जिदे विच दस्या कि पत्नी दे विछोड़े संबंधी मैं बहुत दर्द दे विच सी ते इस करके 4 जणिआं ने खुदकुशी कर ली। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने हुण सारे मामलों की फिजिकल सुनवाई करन दा भी फैसला लिया। इस तो पहला करोना वायरस की महामारी कारण सारे मामलों की वर्चुअल सुनवाई हो रही थी, यानी कि ऑनलाइन ही मामलों की सुनवाई हो रही थी। तो वह भी उन्होंने जोड़े जरूरी मामले से जोड़े एमरजेंसी केस से। तो हूँ 6-7 महीनों के वक्फे तो बाद पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के सारे केसों की सुनवाई शुरू हो जाएगी। अगली खबर पंजाब हाथरस कांड के जुड़ी हुई है। बरनला, लहरा गागा और कोटकपूरा इंसाफ पसंद जथेबंधियों ने रोस मार्च कढ़िया और राष्ट्रपति के नाम हेठ मंग पत्र है जिहड़ा वह भी सौंपया गया डिप्टी कमिश्नर दफ्तर विच जाके। बरनला दे विच भगवान वाल्मीक चौंक ते इकट्ठे होके सारे शहर दे विच पैदल रोस मार्च कढ़िया गया। झंडियां ते बैनरां दे नाल उन्होंने जबरदस्त नारेबाजी की UP दी योगी सरकार दे खिलाफ। उस तो बाद मैमोरेंडम है जिहड़ा वह DC नूं सौंप दिता। अगली खबर तरन तारण तो है जिथे कस्बा पट्टी दे विच एक रिटायर्ड अध्यापक की बेरहमी दे नाल हत्या कर दिती गई। मृतक सेवा मुक्त अध्यापक सतीश कुमार 65 साल का सी, पट्टी का रहने वाला सी। उसका मोबाइल रिश्तेदार दसते हैं कि पिछले 2 दिन तो बंद आ रहा सी। जदों परिवारिक मैंबर ने फिक्र दे विच जाके घर दे विच दरवाजे खोले तो फिर रिटायर्ड अध्यापक की लाश मिली। अगली खबर है कि सुप्रीम कोर्ट ने अदालत दे विच एक बयान दिता है कि अज के समय में बोलण ते प्रगटावे की आज़ादी के अधिकार की सब तो वध दुरवरतों की जा रही है। दरअसल
पटीशन एक की गई सी जमीयत उलेमा ए हिंद अते होरां दीआं पटीशनां दे उत्ते सुनवाई की जा रही सी कि दोष लाया गया सी पटीशन दे विच के कोविड 19 दे दौरान तबलीगी जमात दा जिहड़ा दिल्ली दे विच समागम होया सी उहदे बारे मीडिया दे एक वर्ग ने फिरकू नफरत फैलाई सी। इस ते चीफ जस्टिस एस ए बोबड़े की अगवाई वाले बैंच ने सुनवाई की ते इस दे दौरान ये जिहड़ा बयान दिता गया कि अज दे समें विच बोलण दी आजादी ते प्रगटावे दी आजादी उस अधिकार की सब तो वध दुरवरतों है जिहड़ी ओह कीती जा रही है ते इस समय दौरान कीती भी गई जदों करोना वायरस दे दौर दे विच एक जिहड़ा वर्ग है समाज का एक वर्ग है एक धार्मिक वर्ग खास करके मुस्लिम वर्ग उसनू टारगेट किया गया सी करोना वायरस फैलाउण दे नां दे उत्ते। पंजाब दीआं खास खबरां दे खास बुलेटिन दे विच तुहाडे सब तो इजाजत चाहुंदे हां। जांदे जांदे तुहानू दस दईए SGPC चोणां दे नाल जुड़ी एक अहम खबर, श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी दीआं चोणां दे लई जल्द नोटिफिकेशन आउण वाला है ते अगले 5-6 महीनियां दे विच इह चोणां होण दी संभावना जिहड़ी उह जताई जा रही है। मतलब इह गल तां पक्की है मुख चोण कमिश्नर नियुक्त होण तो बाद के पंजाब दे विच SGPC चोण हर हालत विच हुण हो जाएगी 2021 दे विच। ते आम आदमी पार्टी ने ऐलान कर दिता है कि वह ना तो चोणां लड़ेगी SGPC दीआं ते ना ही किसी नूं समर्थन देवेगी। ते श्रोमणी अकाली दल ने इस फैसले का स्वागत किया जिहड़ा मोदी सरकार ने गुरद्वारा चोण कमिशन के मुख चोण कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड जस्टिस सारों नूं नियुक्त किया। वह कहिंदे असीं वी चाहुंदे सी कई सालों तो कि चोण होनी चाहीदी है। सो पंजाब दीआं इन्हां खास खबरां दे विच तुहाडे सब तो इजाजत चाहुंदे हां। प्राइम टाइम दे विच फिर तो मिलांगे। तुसीं सारे अपना ध्यान रखियो, किसानां दे संघर्ष दे विच जिवें दा वी योगदान तुसीं दे सकदे हो जरूर दिओ, लोड़वंदां दी मदद करदे रहो। धन्यवाद।